कर ही ना माची में बता दो तुमको घर की लगा सामू भैया से बात हो तो दूसरा पेटा भेजो बोला थे राहुल जी बोले और दूसरा पेटा भेज देंगे अब चलाए बस ये हम शादी की छुट्टी में खाओ नहीं घर नहीं जाता था मैं ट्रेन में काहे सफर करूंगा राहुल ले कहीं दे राहुल हां पापा राहुल ले भेज दे ना अभी घर मत जाओ अबे वहां खाली है ना राहुल खाली है हां एक मिनट चाहे ना पर आप के राहुल अरे इधर है यहाँ ये तो बड़ा भी उठाएला मजा नहीं किधर है वो नहीं है आगे से वो मार में लाते लाते कर रहा और राहुल क्या भेज पुलिस से जेल में है बता दो चले देवा को गोरा मारते ऐसे कैसे कहाँ पास कौन सा सांप है कौन सा सांप है सांप कौन सा है साइकिल में मत डाल दे बे।